बुशरा अली विद इजी इंग्लिश। आज हम अल्फ़ाबेट का फर्स्ट लेटर ए सीखेंगे। ए की फॉर्मेशन कैसे है और उसकी साउंड क्या है। मज़ीद हम उसके साथ कुछ वर्ड्स बनाकर भी देखेंगे कि ए साउंड कैसे करता है। जब हम ए लिखते हैं तो ए कैसे लिखा जाता है। 4 लाइनर पेज पर हम ए को फर्स्ट 3 लाइन में इस तरह 2 लाइनें लगाते हैं और उसके अंदर एक लाइन, तो ये बना ए। दिस इज ए। ए की साउंड चेक करें तो ए साउंड करता है ए। स्मॉल लेटर्स में ए ऐसे गोल बना के उसके ऊपर छोटा सा 1 लिखें तो वो स्मॉल लेटर्स का ए बन जाता है ए। अब इसकी साउंड क्या होगी। इसकी साउंड है ए। ए साउंड करता है ए। एंकल, एलिगेटर, एम्बुलेंस, एप्पल। ऐसे कौन कौन से वर्ड्स बन सकते हैं तो देखें, ये एंट, एंट। कैसे ए लिखेंगे। एक सर्कल की तरह बनाया, आप ऊपर 1 लिख दें आराम से। ए की दूसरी आवाज है अ आर्म, आर्म। एंट, आर्म। आप देखें एंट में ए की आवाज दे रहा है एंट, लेकिन आर्म, आर्म में ए आ की साउंड दे रहा है आर्म, नेक्स्ट देखते हैं कि ए की और क्या आवाज होगी। एबल, एबल। तो यहाँ देखें ए अपनी लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस कर रहा है ए, तो हमें यहाँ पर ए की 3 आवाजें मिली ए, ए। हमें यहाँ पर 3 आवाजें मिली ए, ए। यहाँ पर हमें ए की 3 आवाजें मिली। आज की वीडियो में हमने सीखा कि कैपिटल ए कैसे लिखा जाता है, स्मॉल लेटर में ए कैसे लिखा जाता है और ए की कौन कौन सी आवाज़ें हैं। मुख्तलिफ वर्ड्स को इस्तेमाल करें और ए की इन तीनों डिफरेंट आवाज़ों की प्रैक्टिस करें। लाइक एंड शेयर आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल।